हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल फूडी नीतू में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही डिलीशियस स्वीट कलाकंद बताने जा रही हूँ, जो कि पनीर से बनता है और इसे बनाने में भी बहुत कम समय लगता है। और ये कलाकंद आपको अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हमने कलाकंद बनाने के लिए 400 ग्राम पनीर लिया है। ये मिल्क मेड का 400 ग्राम का डब्बा है और 2 चम्मच हमें देसी घी चाहिए और ये पिस्ता बारीक कटा हुआ। तो आइए हम कलाकंद बनाना शुरू करते हैं। हमें गैस ऑन नहीं करना है, पहले पनीर को इसमें जिस कढ़ाई में हमें बनाना है उसी में इसको क्रम्बल करेंगे। तो पनीर को हम तोड़ लेंगे और इसको क्रम्बल करते हुए एकदम बारीक दानेदार कर लेंगे। मसल कर इसको एकदम दानेदार बनाना है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल दानेदार जैसा हो गया है। अब ये हो चुका है। अब इसमें मिल्क मेड डालेंगे। ये पनीर 400 ग्राम था और 400 ग्राम ही इसमें मिल्क मेड डालेंगे। ये जो रेशियो है बराबर का रहेगा। अब इसके बाद हम इसको मिक्स करेंगे। और इसी समय गैस को ऑन करेंगे। और फ्लेम को हमें अभी तेज ही रखना है जब तक ये अच्छे से मेल्ट ना हो जाए पनीर। चलाते रहना है लगातार। और ये देखिए धीरे धीरे पनीर मेल्ट हो रहा है। अगर इसमें कुछ गुठलियां आपको दिखाई दे रही हो तो आप इसे मिलाते हुए गुठलियों को भी थोड़ा सा दबा दबा के ठीक करते रहें। और इसको चलाते रहें बार बार, नीचे चिपकने ना पाए। और फ्लेम को अभी तेज ही रखें। अब ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। अब इसमें हम 2 चम्मच मिल्क पाउडर डालेंगे। इसको डालने से इसमें मिल्की टेस्ट, अच्छा टेस्ट आता है। और इसी समय इसको अच्छे से पहले मिला लेंगे। अब इसमें हम 2 चम्मच घी डालेंगे। और इसको भी अच्छी तरह मिला लेंगे। और लगातार चलाते रहेंगे। और एक ट्रे में हम फॉयल, जो सिल्वर फॉयल होता है, उसको हम उसमें घी लगा के एक ट्रे में रख लेंगे पहले से ही तैयार करके, क्योंकि हमें इस कलाकंद को उसी में जमाना है।
और अब देखिए ये किनारे से घी छोड़ना शुरू कर दिया है। इसी तरह से चलाते हुए इसको एकदम जमने की कंसिस्टेंसी में बिल्कुल आ चुका है। अब इसको निकाल के हम ट्रे में डाल लेंगे। और इसको हम जमने के लिए, इसमें पिस्ता गार्निशिंग करने के बाद जमने के लिए हम 3 से 4 घंटे, अगर रूम टेम्परेचर पर अगर आप जमाना चाहते हैं तो 3 से 4 घंटे आप इसको रखिए। और अगर जल्दी खाना है तो फ्रिज में 1 से 1.5 घंटे आप इसको सेट होने के लिए डाल दीजिए। और आप कलाकंद को इसी तरह से बराबर कर दीजिए। अब ये अच्छी तरह से एक चौकोर शेप में अच्छी तरह फैला लिए इसको। अब इसमें पिस्ते से गार्निशिंग कर देंगे। और गार्निशिंग के बाद इसको हम फ्रीजर में 1.5 घंटे के लिए रख देंगे। अगर आप चाहें तो इसे बाहर 3-4 घंटे के लिए सेट होने के लिए रख दें, उसके बाद ही इसे काटें। ये अब बन के तैयार हो चुका है। सेट होने के बाद इसे हम काट रहे हैं। आप चाहें अपने हिसाब से छोटे बड़े जैसे भी आपकी पसंद हो आप काट सकते हैं। अब ये देखिए कलाकंद की पीसेस कट चुके हैं। तो कलाकंद के पीसेस कट के तैयार हो चुके हैं। ये देखने में जितना डिलीशियस है, खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। तो इसे बनाइए, खाइए और खिलाइए। और लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर दें।